तो गाइज इधर से मैं जा रहा था, मैंने देखा एक चिड़िया गिरी हुई है। मैं गाड़ी को रोक के गाड़ी से पानी का बोतल लिया, फिर उसको पानी दिया थोड़ा। वो हाँप रही थी, उसके बॉडी टेम्परेचर को थोड़ा नॉर्मल करा, पानी दिया। अब देखते हैं आगे क्या होता है। बच्चा है। हाँ, बच्चा है। डिहाइड्रेट हो गया है। हाँ, चोट तो नहीं लगा लग रहा। यहीं पे बैठा हुआ था, मेरा नज़र पड़ा, थोड़ा पानी वानी पड़ा ना। उड़ जाएगा वो। हाँ, अब उड़ जाएगा। अब उड़ जाएगा। बाबा, चला गया गाइस।